विमान हादसे की स्थिति में राहत और बचाव कार्य की तैयारियों को लेकर बीकानेर हवाई अड्डे पर मॉक ड्रिल की गई। हवाई अड्डे के निदेशक राजेंद्र सिंह बघेला के नेतृत्व में की गई इस मॉक ड्रिल में भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण, भारतीय वायुसेना, जिला प्रशासन के अधिकारी शामिल हुए। मॉक ड्रिल के दौरान एयरक्राफ्ट क्रैश की काल्पनिक स्थिति निर्मित की गई, जिसके तहत विमान में आई तकनीकी खराबी के कारण रनवे पर विमान की आपात लैंडिंग, आग बुझाने और घायलों को सुरक्षित रूप से बाहर निकालने का अभ्यास किया गया।